Caesar was a soldier. Attack! There was a commander. There was a conqueror. He crushed the superpowers of his time. यहां से फौजें चलेंगी, सिया आलम बरामद होंगे और कोई ताकत उन्हें रोक न सकेगी, उनका मुंह फेर न सकेगी, यहां तक कि वो एलिया, एलिया हुजूर के जमाने में यरूशलम का नाम था, यहां तक कि एलिया में जाकर नस्ब हो जाए। قال رسولنا الكريم لتفتحن القسطنطينية فلنعم الأمير أميرها ولنعم الجيش ذلك الجيش اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ناظرین محترم، پاک ہے وہ ذات کے جس کی شانوں اور عظمتوں کے تذکرے دنیا کی ہر کتاب کے اندر موجود ہیں۔ دوستو، تاریخ اسلامی کا مطالعہ کرنے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر ایسے دور کے اندر ایک ایسی ہستی کو ضرور بھیجا ہے کہ جب اسلام کی بنیادیں ہلنے لگیں اور کفر و شرک اور بدعت و معاصی ہر طرف عام ہو گئی اور طرح طرح کی بدعات نے اسلام کو ڈھانپ لیا ہو، اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایسی شخصیت کو ضرور بھیجتا ہے کہ جو آ کر دین اسلام کی تجدید کرتی ہے اور اسلام کو باقی تمام ادیان پر نہ صرف غالب کرتی ہے بلکہ اسلام کا ہر طرف سے دفاع کرتی ہے۔ ناظرین محترم، یوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر قوم کے رشد و ہدایت کے لیے انبیاء کرام کو مبعوث کیا، لیکن چونکہ اب حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر یہ نبوت کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے، لہٰذا اب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی بھی نبی نہیں آئے گا، لیکن احادیث مبارکہ ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ایسے نیک بندوں کو ضرور بھیجے گا جو آ کر حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے دین کی تبلیغ کریں گے اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے دین مقدس کو دنیا کے کونے کونے تک پھیلائیں گے، اور انہی شخصیات میں سے ایک حضرت امام مہدی علیہ السلام ہیں۔ پیارے دوستو، یہ بات بھی یاد رکھیں کہ آج دنیا کے تمام مسلمان جو ظلم و ستم کی چکی کے اندر پس رہے ہیں، وہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا بڑی شدت سے انتظار کر رہے ہیں۔ ناظرین محترم، امام مہدی علیہ السلام کا آنا ایسے ہی کنفرم ہے جیسے کہ قیامت کا آنا کنفرم ہے، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگرچہ اس دنیا کی مدت صرف ایک ہی دن کیوں نہ باقی رہ جائے، پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ میری نسل میں سے ایک ایسے شخص کو ضرور بھیجے گا جو کہ اس دنیا کو، جو کہ ظلم و ستم سے بھر چکی ہوگی، اس کو عدل و انصاف کے ساتھ بھر دے گا، اور اس شخص کا نام میرے نام پر جبکہ اس کے والد کا نام میرے والد کے نام پر ہوگا، اور وہ شخص میری آل و اولاد میں سے ہوگا۔ پیارے دوستو، مہدی لغت میں ہدایت یافتہ شخص کو کہتے ہیں، لہذا لغوی معنی کے اعتبار سے ہر ہدایت یافتہ شخص کو مہدی کہا جا سکتا ہے، لیکن احادیث میں جس مہدی کا ذکر آیا ہے اس سے ایک خاص شخص مراد ہے جو آخر زمانے میں عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے ظاہر ہوں گے۔ پیارے دوستو، ظہور مہدی کے بارے میں احادیث اور روایات اس درجہ کثرت کے ساتھ آئی ہیں کہ درجہ تواتر تک پہنچ چکی ہیں، اور اس درجہ صراحت اور وضاحت کے ساتھ آئی ہیں کہ ان میں ذرہ برابر اشتباہ کی گنجائش نہیں۔ مثلا حضرت امام مہدی کا نام کیا ہوگا اور ان کا حلیہ کیا ہوگا اور ان کی جائے ولادت کہاں پر ہوگی اور جائے ہجرت اور جائے وفات کہاں پر ہوگی اور ان کی عمر کیا ہوگی اور اپنی زندگی کے اندر کیا کیا کام کریں گے اور اول بیعت ان کے ہاتھ پر کہاں پر ہوگی اور کتنی مدت تک ان کی سلطنت اور فرما روائی رہے گی۔ پیارے دوستو، آپ خوب جانتے ہوں گے کہ حضرت امام مہدی سید اور اولاد فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا میں سے ہوں گے۔ آپ کا قد و قامت قدرے لمبا، بدن چست اور رنگ کھلا ہوا ہوگا، اور آپ کی ناک مبارک اوپر کو اٹھی ہوئی ہوگی، اور چہرہ پیغمبر خدا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے مشابہ ہوگا اور ستارے کی طرح روشن ہوگا۔ نیز آپ کے اخلاق پیغمبر خدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے پوری طرح سے مشابہت رکھتے ہوں گے۔ آپ کا اسم شریف محمد اور والد کا نام عبداللہ ہوگا، اور زبان میں قدر لکنند ہوگی جس کی وجہ سے تنگ دل ہو کر کبھی اپنی ران پر ہاتھ بھی ماریں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اپنی طرف سے علم لدنی عطا فرمائے گا۔
नाजरीन मोहतरम, लेकिन आज के इस वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करेंगे कि हिंदू जिस आखिरी कल की अवतार का इंतजार कर रहे हैं, क्या वो हजरत इमाम महदी अलैहि सलाम ही होंगे, और हिंदुओं की किताबों के अंदर हजरत इमाम महदी अलैहि सलाम की कौन कौन सी अलामात का जिक्र है। नाजरीन मोहतरम, इन तमाम तर सवालात के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में जानने के लिए आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिदा फरमाइए। नाजरीन मोहतरम, यूं तो हिंदुओं की मशहूर मजहबी किताबों में एक खालिक और मालिक, जन्नत और दोजख और आखिरत का तसव्वुर मौजूद है, और इसके अलावा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आमद के बारे में भी वादे पेशगोइयां मौजूद हैं। लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर हम बतौर खास हजरत इमाम महदी अलैहि सलाम के बारे में जानेंगे। प्यारे दोस्तों, संस्कृत और हिंदू मजहब के मायानाज प्रोफेसर, जो कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी भारत में बतौर प्रोफेसर खिदमात अंजाम दे रहे हैं, उन्होंने हिंदी जबान में एक किताब कल की अवतार और मोहम्मद साहिब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नाम से लिखकर पूरे भारत में तहलका मचा दिया है, जिसका बहुत सी जबानों में तर्जमा भी किया जा चुका है। लेकिन उस किताब के अंदर हजरत इमाम महदी अलैहि सलाम की आमद के बारे में वादे पेशगोई मौजूद है कि हिंदू जिस आखिरी कल की अवतार का इंतजार कर रहे हैं, वो कोई और नहीं बल्कि हजरत इमाम महदी अलैहि सलाम होंगे। नाज़रीन मोहतरम, हिंदुओं का ये अकीदा है कि बुराइयों के खात्मे के लिए 10 अवतारों को इस दुनिया में आना है, जिनमें से 9 पिछले 3 युग यानी अदवार के अंदर गुजर चुके हैं, और अब आखिरी दौर यानी कल युग में कल की अवतार यानी आखिरी मसीहे को आना है। जबकि हिंदुओं का ये भी मानना है कि ये कल युग कई हजार साल पहले शुरू हो चुका है और दुनिया के तबाह होने तक यही दौर रहेगा, इसीलिए हिंदू अब आखिरी कल की अवतार या आखिरी मसीहा के मुंतजिर हैं, जिसकी खबर उनकी तमाम मुकद्दस किताबों ने दी है। हिंदुओं की जानी मानी किताब भगवत पुराण में लिखा है कि कलयुग यानी आखिरी दौर का एक बड़ा हिस्सा गुजर चुका है, और यही वो दौर है कि जिसमें भगवान ने आखिरी और ताकतवर अवतार को भेजना है। चुनाचे भगवत पुराण के अश्लोक में कल की अवतार की जाय पदाइश, खानदान और वालिद के बारे में कुछ यूँ लिखा हुआ है कि वो कल की विष्णु यश के घर शंबल के मकाम में बड़े परोहित के खानदान में पैदा होंगे। नाजरीन गिरामी, इस पेश गोई के मुताबिक कल की अवतार जहाँ पर पैदा होंगे, इसका नाम शंबल होगा, और डॉक्टर वहद प्रकाश अपनी शोहरत याफ्ता किताब कल की अवतार और मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम साहिब के सफ़ा नंबर 29 पर लिखते हैं कि संस्कृत जबान में लफ्ज शंबल को 3 मायनों में लिखा जा सकता है। पहला ये कि शंबल का माना अमन वाली जगह हो, दूसरा ये कि वो मकाम जो पानी के करीब हो, और तीसरा माना यह है कि ऐसा मकाम कि जिसकी तरफ लोग खींचे चले जाएं। नाज़रीन मोहतरम, इस एतबार से देखा जाए तो मदीना शरीफ को भी अमन यानी हरम करार दिया गया है कि जहां पर जाने से हर बंदा अमन के अंदर आ जाता है, और हरम शरीफ की हदूद के अंदर किसी को भी कत्ल करना जायज नहीं है। और ये भी एक वाज़ह हकीकत है कि पूरी दुनिया से लोग मदीना मुनव्वरा से बहुत ज्यादा मोहब्बत रखते हैं, और हर मोहब्बत रखने वाला शख्स मदीने की तरफ जरूर खींचा चला जाता है। जबकि अगर हम इमाम महदी अली सलाम की पैदाइश का मुताला करें तो हमें पता चलता है कि हजरत इमाम महदी अली सलाम मदीना मुनव्वरा के बाशिंदे होंगे, जो कि हरम यानी अमन वाली जगह है। नाज़रीन मोहतरम, इस पेश गोई में दूसरी अलामत ये बताई गई है कि कल की अवतार इस शहर के बड़े परोहित के घर में पैदा होंगे, जबकि ये एक मारूफ हकीकत है कि हजरत इमाम महदी अली सलाम हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला वसल्लम के खानदान के अंदर पैदा होंगे, जो कि मदीना शरीफ के अंदर सबसे बड़ा खानदान है, क्योंकि हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे बड़े खानदान के अंदर पैदा फरमाया। लिहाजा इस पेश गोई से ये साबित होता है कि हिंदू जिस आखिरी कल की अवतार का इंतजार कर रहे हैं, वो कोई और नहीं बल्कि हजरत इमाम महदी अली सलाम हैं। प्यारे दोस्तों, और ये बात भी याद रखें कि इस पेश गोई में कल की अवतार के वालिद का नाम विष्णु यश लिखा गया है, और विष्णु की तारीफ हिंदुओं की मुकद्दस किताब ऋग्वेद में इस तरह से बयान की गई है कि विष्णु खुदा का नाम है और यश का माना है बंदा या गुलाम, यानी विष्णु यश का मतलब होगा अल्लाह का बंदा। जबकि हजरत इमाम महदी अलैहि सलाम के वालिद का नाम भी अब्दुल्ला यानी कि अल्लाह का बंदा होगा, जैसा कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये दुनिया खत्म नहीं होगी यहाँ तक कि अल्लाह तबारक व तआला मेरे खानदान में से एक शख्स को भेजेगा जिसका नाम मेरे नाम पर और जिसके वालिद का नाम मेरे वालिद के नाम पर होगा, यानी उस शख्स का नाम मोहम्मद होगा और उसके वालिद का नाम अब्दुल्ला यानी अल्लाह का बंदा होगा। लिहाजा इस दूसरी पेश गोई से ये बात साबित होती है कि हिंदू जिस आखिरी कल की अवतार का इंतजार कर रहे हैं, वो कोई और नहीं बल्कि मुसलमानों के हजरत इमाम महदी अलैहिस्सलाम ही होंगे।
प्यारे दोस्तों, इसके अलावा महाभारत में कल्कि अवतार यानी आखिरी मसीहा की 8 खसूसियात लिखी गई हैं। यानी कल्कि अवतार में मार्फत इलाही, जब्त नफ्स, मुआजज हसब नसब, इल्हामी इलम, मुतवाजन गुफ्तगू, शुजात बहादरी, सखावत और जज्बा एहसान मंदी कूट कूट कर भरा होगा। और अगर हम अहादीस मुबारका का मुताला करें तो हमें पता चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला हजरत इमाम महदी अलैहि सलाम को अपनी तरफ से इल्म लदुन्नी अता करेगा और आप सबसे बड़े मुअज्जज हस्ब व नसब वाले खानदान यानी हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की नस्ल के अंदर पैदा होंगे और हजरत इमाम महदी अलैहि सलाम कुफार के साथ किताल करेंगे और दुनिया को अपनी शुजात व बहादुरी और अदल व इंसाफ से भर देंगे। और रिवायात में यहाँ तक भी आता है कि हजरत इमाम महदी अलैहि सलाम लोगों को अपने दोनों हाथों से माल भर भर कर तकसीम करेंगे। लिहाजा इस पेश गोई से भी ये साबित होता है कि महाभारत में जिस कल्कि अवतार का जिक्र है वो कोई और नहीं बल्कि हजरत इमाम महदी अलैहि सलाम होंगे। नाज़रीन मोहतरम, इन तमाम तर पेश गोइयों से ये बात वाज़ह तौर पर साबित होती है कि हिंदुओं के आखिरी कल्कि अवतार हजरत इमाम महदी अलैहि सलाम होंगे। नाज़रीन मोहतरम, जबकि बाज़ लोगों का ये कहना है कि इन तमाम पेशन गोइयों से ये बात साबित होती है कि हिंदू हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की उम्मत हैं। प्यारे दोस्तों, इसके बारे में आपकी क्या राय है? अपनी कीमती राय से हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।